नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी? अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के अंदर। आज की जो अपनी वीडियो है ट्रैक्टर की लिफ्ट की वीडियो, ठीक है। ये मोटर है, ये लिफ्ट को बहुत धीरे धीरे उठा रही है। तो इसकी देखते हैं, ये मोटर लगाते हैं और लगाते हैं इसका कुछ अलग जुगाड़ करेंगे, ठीक है। तो वो देखने के लिए बने रहिए वीडियो के अंदर। तो हम देखते हैं इसके अंदर क्या करते हैं। पहले इसको उखाड़ लेते हैं यहाँ से। ये मोटर हमने उखाड़ ली यहाँ से। अब I just wish he knew. I just wish he knew. जी भाइयों, हमने जो ये मोटर थी वो लगा दी है, ठीक है। तो ये अब अच्छे से वर्क कर रही है। तो ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जो भी आने वाली नई वीडियो है वो जल्द से जल्द आपके पास पहुंचे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, ठीक है।